एक ऐसा पक्षी जो कि जटायु से भी बड़ा है। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ शुतुरमुर्ग की, जिसको हम ऑस्ट्रिच के नाम से भी जानते हैं। यह पक्षी पक्षियों के दुनिया का एक रिकॉर्डधारी पक्षी है। यह सबसे बड़ा और भारी पक्षी है जो 60 मील प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता है। यह अधिकतर शहर की कारों से भी तेज है। जी हाँ, कार से भी तेज। इसकी बड़ी आंखें किसी भी जमीन पर रहने वाले जानवरों से सबसे बड़ी हैं, जिससे यह दूर से शिकारियों को देख सकता है। आपका फेवरेट बर्ड मुझे कमेंट करके बताएं। दोस्तों प्लीज इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और हाँ, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करने को ना भूलें।